हेलो मॉमीज, वेलकम टू माय चैनल मॉम लाइफ। आज हम बात करेंगे कि जो हमारे छोटे बच्चे होते हैं, टॉडलर्स और न्यू बॉर्न बेबी 0 to 1 ईयर्स के बच्चे, उनमें खांसी की समस्या बहुत ही आम बात है और उसको हम घर में किस तरह से ट्रीट कर सकते हैं और खांसी होती किन किन वजहों से है, ये सब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों में खासकर खांसी फ्लू से हो जाती है, इन्वायरमेंट चेंज से हो जाती है, पॉल्यूशन से हो जाती है। जब मौसम अचानक से बदलता है तब भी बच्चों में खांसी की समस्या हो जाती है, या कोई ऐसा व्यक्ति जिसको ऑलरेडी खांसी हो रही है, बच्चा उसके कांटेक्ट में आ जाता है तो बच्चे को खांसी हो जाती है। इन्फेक्शन से आपके बच्चे को खांसी हो जाती है। तो आपके बेबी को जब भी कभी खांसी होती है तो आपको जानना है कि उसको खांसी हुई किस चीज से। अगर फ्लू से हुई है तो सबसे पहले आप फ्लू को ट्रीट करिए। अगर बच्चे को पॉल्यूशन से हुई है तो बच्चे को पॉल्यूशन वाली जगह पर आप मत ले जाइए, पॉल्यूशन से दूर रखिए उसको। अगर बच्चे को इन्वायरमेंट चेंज से हुई है तो आपको इन्वायरमेंट का ध्यान रखना पड़ेगा। अगर बच्चे को किसी के इन्फेक्शन से हुई है तो आपको उसका ध्यान रखना पड़ेगा। इससे क्या होगा कि आपको पता चल जाएगा कि बेबी को खांसी किस वजह से हुई है और आप उसको इजीली ट्रीट कर पाएंगे। अब हम आपको बताएंगे कुछ खास होम रेमेडीज, घरेलू नुस्खे, जिसको अपनाकर आप अपने बच्चे की खांसी को दूर कर सकते हैं। क्या है वे घरेलू नुस्खे? अगर आपका बच्चा 0 to 6 मंथ है तो आप उसको ज्यादा से ज्यादा ब्रेस्ट फीड कराएं। ब्रेस्ट फीड में बहुत सारे न्यूट्रिशंस होते हैं, पावर होते हैं, जिनमें कई तरह की बीमारियों से लड़ने की क्षमता होती है। तो आप बेबी को जितना ज्यादा ब्रेस्ट मिल्क देंगे और जितना ज्यादा फीड कराएंगे तो उससे उसकी खांसी सही हो जाएगी। आप उसको सरसों के तेल में अजवाइन और लहसुन डाल के मसाज कीजिए। दिन में 2 से 3 बार आप बेबी के चेस्ट पे, हाथ पैर में, तलवे पे मसाज कीजिए। इससे आपके बेबी की खांसी में रिलीफ मिलेगा। बेबी को बेबी रब लगाइए, इससे उसको आप रिलीफ मिलेगा बेबी को खांसी में। अगर बच्चा छोटा है तब भी आप उसको स्टीम दे सकते हैं। 0 to 6 मंथ के बच्चे की हम बात कर रहे हैं तो आप उसको स्टीमर ऑन कर दीजिए रूम में और स्टीम दीजिए। इससे जब वो स्टीम को अंदर लेगा तो जितना भी उसका बलगम है, खांसी है, उसको आराम, रिलीफ मिलेगा बच्चे को। अगर आपका बच्चा बड़ा है, 6 मंथ से बड़ा है, 6 to 1 ईयर का बच्चा है, तो आप उसको हल्दी वाला दूध को उबाल के गर्म कर लें और उसमें एक चुटकी हल्दी डाल दें। ये बच्चे को रात को सोने से पहले दे दें। इसको देने से बच्चे की खांसी में बहुत आराम मिलेगा। आप देखेंगे 3 से 4 दिन में आपके बच्चे की खांसी सही हो जाएगी। आप और क्या कर सकते हैं, बच्चे के साथ अदरक को घिस लें और हनी मिला लें और उसका जो जूस मिलेगा वो बच्चे को चटा दे रात को सोने से पहले। उसके बाद आप बच्चे को पानी ना दें। इससे भी आपके बच्चे की खांसी 3 से 4 दिन में सही हो जाएगी। ये नुस्खे बड़े भी हम लोग भी कर सकते हैं, इससे हमारी खांसी में भी आराम मिलता है। आप बच्चे को काढ़ा दे सकते हैं। तुलसी, अदरक, अजवाइन, इन सबको उबाल के और अच्छे से उबाल लें। जब ये पक जाए तो इनको छान के 2 से 3, 4, 5 चम्मच आप बच्चे को पिला दे। इससे बच्चे की खांसी में आराम मिलेगा। तो ये सब घरेलू नुस्खे हैं जिनको करके आप बच्चे को खांसी से रिलीफ मिल सकता है। और आप क्या कर सकते हैं कि जो तिल का तेल होता है, तिल का तेल बहुत ही गर्म होता है और एक रामबाण उपचार है। इसमें आपको क्या करना है, तिल के तेल में भी वही करना है जो आप सरसों के तेल के साथ करते हैं। लहसुन, अजवाइन के साथ उसको पका लेना और उस तेल की आप बेबी की मसाज करिए। इससे बच्चे की खांसी में जल्द ही राहत मिलेगी। और इसके साथ साथ आप क्या कर सकते हैं, बच्चे को ज्यादा से ज्यादा प्लेंटी ऑफ लिक्विड फूड दीजिए, क्योंकि जब बच्चे को खांसी होती है तो उसका बिल्कुल भी खाना खाने का मन नहीं करता है। आप बच्चे को हल्का गुनगुना दूध दीजिए, वेजिटेबल सूप दो, गुनगुनी चीज बच्चे को ऑफर करो, जिससे कि उसके गले में, थ्रोट में आराम मिलेगा। उसको पी के उसको रिलीफ फील होगा। जब हमको खांसी होती है या सर्दी जुकाम होता है तो हमको चाय पीना काफी अच्छा लगता है। उसी तरह सेम चीज बच्चों में भी लागू होती है। तो बच्चों को आप प्लेंटी ऑफ लिक्विड्स दीजिए, इससे उसकी खांसी सही हो जाएगी। आपको किन चीजों का विशेष तौर पर ध्यान देना है? अगर आपके बच्चे को खांसी के साथ बुखार है तो आपको अपने बच्चे को डॉक्टर को दिखाना चाहिए। तब आपको होम रेमेडीज का इंतजार नहीं करना है। अगर आपके बच्चे की खांसी 7 से 10 दिन से ज्यादा हो चुके हैं तब भी आपको अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए कि ये खांसी किस वजह से हो रही है। क्योंकि कभी कभी क्या होता है, खांसी होना, ज्यादातर केसेस में खांसी होना आम बात है, पर कभी कभी खांसी होने के पीछे अस्थमा और बड़ी बड़ी कोई सी बीमारियां हो सकती है। इसीलिए आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लें और जो भी मैंने आपको होम रेमेडीज बताई है इनको आप अपना कर अपने बच्चों की खांसी घर में ट्रीट
अपना ट्रीट करके आसानी से बच्चों की खांसी दूर कर सकते हैं। इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए आप मेरे चैनल मॉम लाइफ को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। बाय बाय मॉमीज।